हरियाणा के अंबाला से एक स्कूल की भयावह तस्वीर सामने आई है। यहाँ बाढ़ का प्रकोप तो थोड़ा कम हुआ है, लेकिन स्कूल जाने वाले छात्रों के लिए अभी भी समस्या बनी हुई है। राज्य के अंबाला जिले से सामने आई यह तस्वीर इस बात की गवाह है कि यहाँ हालात कैसे हैं। स्कूल में पानी भर गया है, क्लासरूम में बैठने तक के हालात नहीं हैं। हालांकि इस बीच यहाँ सफाई और स्कूल को फिर से शुरू करने का काम भी किया जा रहा है। गौरतलब है कि बीते दिनों हरियाणा में बाढ़ के कारण छात्रों की किताबें, स्कूल बैग और ड्रेस या तो पानी में रहकर खराब हो गई या बाढ़ में बह गई, जिसके चलते अभिभावक शिक्षकों को सूचना देते देते थक गए हैं।